पापा मेरी जान हरदम रखना, अब हाथ ये सर पर तुम। पापा मेरी जान। बाप सौतेला है क्या? सही पकड़े हैं। इतना तो मेरा बाप खाना खाने के बाद खा लेता है। इतना तो मेरे पापा के दांत में फंस जाता है। वो कौन सी क्लास में है पापा? तीसरी में पढ़ती है। पापा राजस्थान से है क्या?